ने, अपने गवर्नर हाउस में पहले की तरह अपनी रिवायत के मुताबिक उन्होंने कुछ ऐसे पहले कल्चर डे पहली दफा हुकूमती सतह पर गवर्नर हाउस ने मनाया था किया था। अब उन्होंने 24 दिसंबर को महाजन कल्चर डे का फैसला किया अनाउंस किया है और हमें भी उसमें शक्कर की दावत दी है हम इन ताला वहां पर शरीक होंगे ये जो कल्चर है सकाफत है तमदन है ये कल्चर कलर है रंग है रोशनी है ये या अनार की नहीं है ये एक दूसरे के साथ इजहार मोहब्बत एक दूसरे को तस्लीम करना एक दूसरे की तजीम तो करना तो का मामला है। पूरा पाकिस्तान मुख्तलिफ कल्चर के का एक गुलदस्ता है और गवर्नर हाउस कराची शहर में है जो खुद पाकिस्तान के बल्कि अधिनायक एक्सटेंडेड बर्स शिविर के तमाम कल्चर्स का एक गुलिस्ता है यहाँ पर तमाम कल्चर से ताल्लुक रखने वाले तमाम इलाकों से ताल्लुक रखने वाले तमाम ज़मानों से ताल्लुक रखने, रखने वाले अपने कल्चर्स आ, उत, अपने कल्चर्स का मनाते भी हैं और अपने कल्चर्स तमतों और संकाप के साथ ये शहर उस शादा दिल लोगों का है। ये शहर की मेहमान नवाजी इस शहर में पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार ही है कि आज पूरा पूरा पाकिस्तान शहर ये एक मेल्टिंग पॉट है पाकिस्तान के तमाम सकाफतों का कल्चर का तमदन का जबानों का ख्यालों का तो इसमें खुद इस शहर का जो सबसे बड़ा कल्चर है जो कि हिंदुस्तान के तमाम जो पाकिस्त अजीम तर बर सगीर का सबसे इरतदा यात्रा कल्चर है जिस कल्चर की बुनियाद पर जिस जबान की बुनियाद पर जिस ख्याल की बुनियाद पर अल्हमद जी मुल्क मारे में अखबार ने आया है और से है। ये ये तहजीबी जो इदार है ये जो तहजीबी रवायात है ये हम सबका सब कौमी असासा है इसी ने, ने कौमी बनिया है ये कल्चर कल्चर और हमारी कोशिश होगी कि इस कल्चर के साथ इसमें मजीद कल्चर के जो रंग हैं कलर्स हैं सकाफत के तमदन के जो पाकिस्तान में है उन सब की रंगारंगी से पाकिस्तान का एक कल्चर पूरी दुनिया को दिखाने के लिए शोकेस करने के लिए हम सबको उसकी कोशिश करनी चाहिए एम क्यू एम जो बनी थी उसका पैगाम ये था कि हम आपको तस्लीम आप कर. करते हैं आप हमें तस्लीम करें हम आप आपकी जबान को तस्लीम करते हैं आप हमारी जबान को तस्लीम करें हम आपकी सकाफत आपकी तारीख आपका आपके नफसियाती रद्द अमल की कदर करते हैं आप हमें माने हम आपको माने अब आप आपका हक तस्लीम करें आप हमारा हक तस्लीम करें आप हमारी शनाब तस्लीम करें हम आपकी शराब तस्लीम करें तो इन शाल हम चौबीस दिसंबर को हम एम के एम के कारकुनान से भी दरखास्त करते हैं कि वो भी इसमें शरीक हों और इन शे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की जरूरत इसलिए महसूस हुई कि ये हिमात किसी के खिलाफ नहीं ये हिमात आते सिर्फ में बसने वाली तमाम अबियतों के कल्चर के यहाँ मनाए जाते हैं उसमें भी हम शरीक होते रहे हैं सो इसमें भी शरीक हो रहे हैं है। ना। और एजेंसी भी सकाफत होती होगी किसे कहते हैं और शर्ट है है। पहने या सबसे का का है। और, और, और अक्सरियत पहनती है और वो जबान जो आप बोलते हैं सरकारी जबान आपकी जो आपकी कैबिनेट से लेकर हर जगह बोली जाती है वजीर आला हाउस से लेकर वजीर आजम हाउस तक तो साइंस की टेक्नोलॉजी की तरक्की याफ्ता दुनिया की इरत याफ्ता है सो so, हमें ये तो कहने की इजाजत दीजिए कि हमारा इरत याफ्ता और चादरें बदल जाने से तहजीबें नहीं बदल जाती मदम नहीं बदल जाते तारीख नहीं बदल जाती है और भाई किसी का भी कोई कल्चर नहीं है एक तारीख है सफर होता है बदलता रहता है कुछ चीजें शायद गुजरात से आई सिंह के अंदर चाहे बलूचिस्तान से आई होगी बलोची कल्चर एक बड़ी तादाद हैं फिर ये कराची में आकर तमामी को मौका मिला है एक नया रंग एक नया अंदाज एक नया तरीका है और ये इसलिए है कि इस शहर में किसी के खिलाफ बात नहीं की किसी जबान के खिलाफ बात नहीं की किसी की शनाब के खिलाफ बात नहीं की है अपनी गुमोती हुई शनाब को तस्लीम कराने के लिए जरूरत थी क्योंकि वही हकूक का पहचान कराती है और क्योंकि ये पोटर सिस्टम लिसानी बुनियादों पर शनात की बुनियाद पर लगा था एडमिनिस्ट्रेटिव नहीं था इसलिए उस उस वक्त को अपने अपनी शनाख्त अपने हकूक के तय अपने इकदार और अपने ख्याल की वजह से इकट्ठा होना पड़ा वरना हम पैदाइशी तौर पर पाकिस्तान बनने से पहले हमारे अजदाद पाकिस्तानी थे उन्हीं के औला थे इसमें मैं थोड़ा सा एड करना चाहूंगा की इजाजत से देखिये गवर्नर uh, हाउस में गुजतः तीन सालों से आ, सिंधी कल्चर डे मनाया जाता है और पहली मरतबा उन्हें यह ख्याल आया कि महाजन कल्चर डे भी आ, मनाना चाहिए क्योंकि मुख्तलफ तंजीमें और नौजवान कराची में कई सालों से महाजन कल्चर डे चौबीस दिसंबर चौबीस दिसंबर को मनाते हैं और सिंधी कल्चर डे भी दिसंबर के पहले हफ्ते में आ, मनाया जाता है और मुख्तलि तनजीमें मनाती है और गवर्नर हाउस में भी मनाया जाता है और हम उन तंजीमों के मनाए जाने वाले सिंधी कल्चर डे में भी जाते हैं और जो मुख्तलिफ तंजीमों और नौजवानों की तरफ से महाजन कल्चर डे मनाया जाता है चौबीस दिसंबर को हम उसमें भी शरीक होते हैं एम एम भी शरीक होते रही हम सब हम सब भी शरीक होते रहे हैं और अगर इस मरतबा अगर गवर्नर साहब ने ये एक इंतहाई एसन इकदाम किया है तो उसका हम खैर मक़दम करते हैं एम क्यू एम पाकिस्तान खालिद भाई ने जैसा के काम शरीक भी होंगे और हम इसकी हमायत भी करते हैं क्योंकि एम क्यू एम पाकिस्तान ये समझती है कि ये एलियन का लफ्ज अगर कोई इस्तेमाल करता है तो खालिद भाई ने ये कहा कि उनकी भी भाई कोई सकावत होती है तो बाकी भी जो माशा पाकिस्तान में सकावतें हैं लोगों की बूद है उनके रहन सहन के तरीक़े हैं उनकी तहजीब और तमदन है उनके मुख्तफ मौक़ों की रसूात हैं उनका ओढ़ना बिछोना और पहनना है तो अगर उसमें ये अगर एक फ़र्क नज़र आता और ये एक तबके की शनाख्त बनती है तो कोई शनाख्त भी मुझे नहीं मालूम कि वो आसमान से उतरी हो वक्त पर हालात तो और एक अमल होता है जो तय करता है कि भाई ये आइडेंटिटी है ये शनाख्त है अब अगर आज कुर्ता पजामा महाजनों की सकाफत का एक नुमाइंदा लिबास है और वो उनकी एक शनाख्त है लेकिन उन्होंने एक बड़ी तादाद में शलवार कमीज पहन कर ये बता दिया कि अगर ये हमारे दीगर कौमियतों के भाइयों का लिबास है तो हम उसे दिल से कबूल करते हैं और शलवार कमीज भी पहनते हैं लेकिन अगर आ, अमीर खसरों की बात होगी तालिब की बात होगी मीर तक की बात होगी और उसके बाद फिर सर सैद अहमद खान ने इसी सकाफ़त और इसी जबान को नुमाइंदा जबान बनाकर एक ऐसी तालीम और तरबियत की बात की और जाम अलीगढ़ बनाई और फिर एक सकाफत ने एक बड़ी सियासी तहरीक को तो जन्म दिया और बिलाकर वो जाम अलीगढ़ की तहरीक का अख्ताम हयाम पाकिस्तान और हमारी आज़ादी की सूरत में निकला तो इसका मतलब ये है कि ये महाजर सकाफत दरअसल बानिया ने पाकिस्तान की सकाफत जिन्होंने पाकिस्तान के लिए लाखों जानों का नजराना दिया ट्रेने कटी काफड़े लुटे मेरी बहनों और बेटियों की असमत कुर्बान हुई ये उनकी सकाफत है तो मुझे बताइए कि जबान के अतबार से जब वो पाकिस्तान में आए तो न वो सिंधी ज़बान बोल सकते थे न पंजाबी ज़बान बोल सकते थे न पश्तो जबान बोल सकते थे न हजारे वाल न सराइकी न बलोची न गिलगी न फिर और न पोटहारी तो अगर उनकी बारह मुख्तलि जबान है उर्दू सबसे ज्यादा बोलने वाले महादेव उर्दू जबान बोलते हैं सबसे ज्यादा वो उर्दू जबान बोलते हैं और उसके बाद पूर्वी है ही है, उसके बाद मेवाती है राजस्थानी है गुजराती है मेमन है काठियावाड़ी है ये बारह जबाने बोलने वाले अगर कई और हवालों से कदरें मुश्तरक है लिबास है शादी ब्याह की रस्में और ये जो अमीर खसरो के शादी ब्याह के जो गाने हैं रस्मात हैं मुझे बताइए तो इसमें कहाँ सियासत आई इसमें कहाँ मुनाफरत आई इसमें कहाँ ताब आया कि इसका जवाब कुछ फॉर्म बरस जो है वो नफरत की जबान में और तासब की जबान में देकर सिंध जो कि सबसे पुरमान सूबा है शाह अब्दुल अब्दुल्लीफ भटाई की धरती है और एक मेहमान नवाजी जब महाजिर यहाँ आए थे तो हमारे आ, सिंधी बोलने वाले जो कदीम सिंध के बादशिंदे हैं उन्होंने जिस तरह उनके लिए अपनी बाहें भी बात की थी और अपने दिलों के दरवाजे भी खोले थे तो ये उसी आ, माहौल की तजदीद है ना, और हमने तो ये अहद किया कि ये शहर सबसे ज्यादा पाकिस्तान की सकाफतों का मस्कन है यहाँ पाकिस्तान के हर इलाके का शहरी रहता है हर जबान बोलने वाला शहरी रहता है हर सकाफत का हामिल शहरी रहता है और जब वो तमाम सकाफतें कराची में रहती हैं, तो आज यहाँ जो है वो पश्तो दिन भी मनाया जाता है सिंधी सकाफत भी मनाया जाता है और महाजाफत भी मनाया जाता है इस मरतबा गवर्नर हाउस में मनाया जा रहा है और एक वक्त ऐसा आएगा कि आप देखेंगे कि ये शहर जिसमें हर जबान बोलने वाला पाकिस्तानी है हर इलाके का पाकिस्तानी है तो एक वक्त ऐसा आएगा कि ये कराची की सकाफत इन तमाम सकाफतों का एक इम्तजाज होगी ये उन तमाम खड्डा ये तो लखनऊ के या आगरे के या दिल्ली के लफ्ज ही नहीं थे लेकिन आज हम भी पंगा तो भाई पंगा क्यों ले रहे हम भी ये कहते तो हमें माहौल को जो है वो फर नहीं करना हमें दिली का करना जो पीरीलाई बख्श पहले वजीर के पीरी लाई एक पूरी सोसाइटी बनाई अपनी पूरी जमीने उन्होंने अमल और सुन्नत को दोहरा कर महाजरों के लिए खोली लेकिन अगर बूदोबाश रहन सहन में अगर आज ये शनाख्त के एतबार से फर्क है तो भाई सूर्य हजरासी आयत है ना लोगों हमने तुम्हें आ, एक बाप एक बाप से पैदा किया और आपस में तुम्हें कबीलों, गिरोहों और खानदानों में तकसीम किया ताकि तुम्हारी आपस की शनाब तो हम ये समझते कि हमारी शनाब हमारी बाज, रहन सहन जबान लिबास, ओढ़ना पहनना बिछोना ये सब चीजों में अगर एक अलग आइडेंटिटी रखती है तो अगर हमें इस पर फख्र है तो हम आ, मेरे ख्याल में इसमें किसी और शनाब उनके वजूद को हमने मानने से इनकार थोड़ी किया है तो मेरे ख्याल में दिल बड़ा करने की जरूरत है और हकीकतों को मानने की जरूरत है हकीकत से आंखें मिलाकर नज़रें मिलाकर उसे एक्सेप्ट करने की जरूरत है तो मेरे ख्याल में ये होना चाहिए ना कि आप जबरी तौर पर कहें कि आप ये करें आप ये करें और आपकी ये सकाफत होगी कोई किसी की सकाफत को डिफाइन नहीं कर सकता थोड़ा, थोड़ा जब से पाकिस्तान बना है, जो इलाकाई जिनको हिंदी पंजाबी यानी सरकारी आप क्या कहेंगे आपका हमारे जो बोलने वाले भाई हैं वो शुप्ली सिक्की बिहार बंगाल मुख्तल वहाँ के एक सकाफत की यक आप कैसे करेंगे लाहौर पिशावर या दिग्त को भी क्यों नहीं बनाए सरकारी है, है यह सकाफत जो वहां की भी